You all on this Sunday evening, and I thank you all to be present over here on Sunday evening and giving your time, which is most important for your family. This shows your commitment towards the business opportunities in the market. So here we are going to talk about a great business opportunity, which is more into education. And as you know, everyone today is looking at education. There are a lot of reforms happening in education. Even our new education policy also, which was published sometime back in the last month, you know, it says that the students should learn coding right from the age of 6 years onwards. And from next year onwards, there is a lot of changes going to happen in the education system, which is a welcome change. And the Prime Minister for the first time has spoken about innovative learning, creative learning, critical thinking, analytical thinking, and logical thinking. And this is the time when, you know, we are poised at a place where, at a point where India is now looking at entering into the science and mathematics era, where research is going to be given a lot of importance. Till now, if you see research, not much research has happened in India due to various reasons. But now the government is itself targeting research areas in various sectors, and that is a very welcome move. And it is going to help us educators. Now, how do we fit in into this? I'll come to that. Before that, I will explain you. I would want to tell you about what is India First Robotics, so you know with whom you are interacting. And once we complete what India First Robotics is, then I will talk to you about the business opportunity. I will also explain you about how the business opportunity is scalable and is successful, and it is going on in several other countries as well. I will also explain you about the business model, the expenses that you will be needing to make, the investments that you will be needing to make, and the return on investment that you will have, that is the profits that you will make. So it is very important that, you know, generating profit, we are all here to generate profit. But then at the same time, it is very important that we also need to look at the outcome of the process that we are entering into. So here, what we are looking at is a business which is making a difference in the students. It is a making impact on the society, and we are also getting a good name out of it. Once we get a good name out of it, you know, and if it is impacting the whole society, money becomes a byproduct, and it is a natural process which happens. So, but definitely it is an important part. So we will talk about it. So talking about India First Robotics, friends, we are in this business of robotics and STEM education for last 11 years. STEM education means science, technology, engineering, and mathematics education. Here the students are given more importance in terms of practical knowledge, in terms of conceptual knowledge, in terms of the doing by learning. So we are in this business for last about 11 years. We are India's number one robotics education company. We have 125 centers all across India. We are operating in 7 countries, 11 states, and 33 cities. Till now, we have trained more than 500,000 students. 5 lakh se zyada humne bachchon ko train kiya hai, certification bhi diya hai. एजुकेशनल रोबोट किट्स जो है ये बिजनेस में जो लगते हैं उसका डिजाइन डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग तीनों हमारे यहाँ पे होता है. हमारा खुद का R&D यूनिट है और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी है. तो फ्रेंड्स, हमारा मिशन जो है इट इज बेसिकली टू इंस्पायर एंड प्रमोट स्टेम एजुकेशन अमंग्स द स्टूडेंट्स एंड बिल्ड फ्यूचर इंजीनियर्स ऑफ इंडिया. हमने जो बिजनेस किया था उसमें 2011 में वी गॉट अप्रिशिएशन फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नरेंद्र मोदी हु वाज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात एट दैट टाइम. वी आल्सो रिसीव्ड अप्रिशिएशन फ्रॉम मिस्टर रमनलाल वोरा हु वाज द एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ गुजरात एट दैट टाइम. दिस इज आवर वर्ल्ड वाइड प्रेजेंस. इफ यू सी ऑस्ट्रेलिया, US, फ्रांस, जर्मनी, कुवैत, इंडिया, वी हैव 120 सेंटर्स, 25 सेंटर्स. नाउ वी हैव ऑल्सो एक्सपेंडेड इन टू टांजानिया एंड केनिया. In Australia, we, if all goes well, we will be opening our second centers in coming months, maybe in a month or so.
I founded this company in 2009 with a vision to reach out to every corner of India and promote robotics and STEM education amongst the children. My vision is to reach out to the villages also, so that you know we are able to bring the technology or the new learning era to the villages. We have done in a lot of villages in Maharashtra. Through our partners, we are looking at reaching out to more students, because technology jab tak hamare haath mein hai, hum city mein rehte hain, hamare haath mein technology hai, hum technology use kar rahe hain. Lekin ye technology ka meaning tabhi hoga jab ye technology rural India mein jayega. Because 70% of India comprises of rural India. So rural mein bahut opportunities hai, aur wo opportunities ko humko tap karna hai. Rural students bhi jo humne dekhe hain, they are more they have the survival technique, you know, which lacks in our students or in our children in the rural, in the urban area. ये बच्चे जो रूरल एरिया में जो काम कर रहे हैं या सीख रहे हैं, ये एडवर्स कंडीशन में सीख के भी ये खुश है और ये अपना काम अच्छे तरह से कर रहे हैं और ये सर्वाइव कर रहे हैं, एंड दे आल्सो बिकम गुड ह्यूमन बीइंग लेटर ऑन. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम उन तक पहुंचे और उनको भी हम इसमें शामिल कर लें. दिस इज आवर टीम, वासंती, स्नेहल, कपिल, निखिल. We have more. We are a 35 people strong company. जिसमें mostly we have engineers and MBA, MBA degree holders. We conduct India's biggest robotics competition. We conducted this competition First Tech Challenge in 2017-18 and 18-19, and we had companies like PTC, NRB Bearings, John Deere, Caterpillar, Qualcomm, STPI. ये हमारे स्पॉन्सर्स थे, बिगेस्ट, दे वर द बिगेस्ट स्पॉन्सर्स. छोटे छोटे भी स्पॉन्सर्स थे जिन्होंने, कुछ ने 1 लाख रुपया दिया था, किसी ने 2 लाख दिया था, किसी ने 5 लाख दिया था, बट ये जो स्पॉन्सर्स है इन्होंने काफी ज्यादा पैसा दिया था. रोबोटिक्स करके एक कॉम्पिटिशन है जो 8+ ईयर के स्टूडेंट्स के लिए हम कंडक्ट करते हैं. एस्टोनिया नाम की एक कंट्री है रशिया के आगे. वो दैट कंट्री, ये जो एस्टोनिया कंट्री है, ये 100% स्टेम एजुकेटेड कंट्री है. 100% स्टेम एजुकेटेड कंट्री मतलब ये कंट्री के हर स्कूल में स्टेम एजुकेशन और रोबोटिक्स सिखाया जाता है. तो यहाँ के बच्चे जो है ये रिसर्च में या प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज में काफ़ी आगे हैं. और ये कंपनी, ये कंट्री के जो एम्बेसडर है, ये एम्बेसडर ने रोबोटिक्स इंडिया करके एक कॉम्पिटिशन यहाँ पे इंडिया में 3 साल पहले शुरू किया था, जिसके हम टेक्निकल ट्रेनिंग और मार्केटिंग पार्टनर्स हैं. इसके वर्कशॉप्स हम कंडक्ट करते हैं, कॉम्पिटिशन किट्स हम सेल करते हैं, और इसकी कॉम्पिटिशन ऑल ओवर इंडिया कंडक्ट करते हैं हम. अभी इस साल का जो कॉम्पिटिशन होगी, ये साल के कॉम्पिटिशन हम वर्चुअली करने वाले हैं, क्योंकि सबको पता है कि स्कूल्स बंद है. तो स्कूल्स बंद है फिर भी लाइफ हैज टू मूव ऑन, लाइफ हैज टू गो ऑन. सो वी हैव फाउंड अ वे ऑफ कंडक्टिंग द कॉम्पिटिशन ऑनलाइन, एंड वी विल बी डूइंग दैट इन द नेक्स्ट ईयर, जिसकी तैयारी अभी चल रही है. अभी दिल्ली के हम 1000 बच्चों को, गर्ल्स स्टूडेंट्स को हम ट्रेन कर रहे हैं. पूना में हम करीब 500 गर्ल्स स्टूडेंट्स को हम ट्रेन कर रहे हैं, सारा ऑनलाइन कर रहे हैं, और इसमें हमारे पार्टनर्स भी शामिल हैं. इंडियन मिलिट्री के साथ जो पूना में यहाँ पे कॉलेज है, इंडियन मिलिट्री का कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग, इनके साथ हम ये मिलबोटिक्स कॉम्पिटिशन कंडक्ट करते हैं, जो इंडिया के सबसे बड़ी मिलिट्री रोबोटिक्स एंड एआई की कंपटीशन है, जिसमें जो कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनको मौका दिया जाता है कि वो मिलिट्री के जो प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम्स के ऊपर वो अपना सॉल्यूशन निकाले. तो जो कंपटीशन होता है उसके प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स भी मिलिट्री के जो जरूरत वाले जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स है वो होते हैं. तो पिछले साल जो कॉम्पिटिशन लिया था, जो इस साल कंडक्ट हुआ था 20 में फेब्रुअरी में कंडक्ट हुआ था, तो इसमें ग्रेनेड लॉबिंग रोबोट, ये एक कंपटीशन था, एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट था टू मेक अ ग्रेनेड लॉबिंग रोबोट. क्योंकि हमारे सोल्जर्स जो बॉर्डर पे जाते हैं, तो वहाँ पे टेररिस्ट होते हैं या तो फिर एनिमी सोल्जर्स होते हैं जो हमारे सोल्जर्स के ऊपर गोलियां लगाते हैं या बॉम्ब लगाते हैं, तो इससे हमारी जीवित हानि होती है सोल्जर्स की. तो इसके बजाय अब हमारा सोल्जर वहाँ जाए, इसके बजाय एक रोबोट जाएगा वहाँ पे और वो ग्रेनेड फेंक देगा. तो ये रोबोट ये कॉलेज के स्टूडेंट्स ने बनाया था, और बहुत अच्छे ये बनाए थे उन्होंने, डिजाइन्स बनाए थे. वो डिजाइन्स हम दिखा नहीं सकते पब्लिकली,
क्योंकि मिलिट्री ने अभी वो डिजाइन अडॉप्ट किए हैं। दूसरा इसमें एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट था जिसमें था कि जो एंटी नेशनल एलिमेंट्स होते हैं इंटरनेट पे जो काम करते हैं उनको ढूंढ के निकालना विद द हेल्प ऑफ एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो भी एक बहुत अच्छी तरह से बच्चों ने किया था, स्टूडेंट्स ने किया था, और इनको सारों को मिलिट्री ने कैश प्राइजेस दिए थे। वी आर ऑल्सो एसोसिएटेड विद साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क विच इज अ पार्ट ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एंड पिछले 3 साल से हम इनके साथ एसोसिएटेड हैं। जो काम हम कर रहे हैं रोबोटिक्स में और डेवलपमेंट जो हम कर रहे हैं वो इन्होंने दे हैव रिकॉग्नाइज दैट एंड दे हैव गिवन अस दिस रिकॉग्निशन। वी आर ऑल्सो एसोसिएटेड विद सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी, ये इंडिया के नंबर 2 यूनिवर्सिटी है। इनके साथ हमारे काफ़ी सारे कोर्सेस ऑनलाइन में हम करते हैं स्टूडेंट्स के लिए ज्वाइंट सर्टिफिकेशन में, जिसमें यूनिवर्सिटी का भी सर्टिफिकेशन होता है और इंडिया फर्स्ट रोबोटिक्स का भी सर्टिफिकेशन होता है। ये प्राइमरीली अभी 4 कोर्सेज के लिए चल रहा है। ये दिस इज मोर ऑन रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन, IoT, AI एंड 3D प्रिंटिंग। और अभी यूनिवर्सिटी के साथ हम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एक हम एस्टेब्लिश कर रहे हैं AGV के लिए, ऑटोमेटिक गाइडेड व्हीकल्स के लिए, जहाँ पे AGV पे रिसर्च होगा और यहाँ पे रिसर्च होके ये जो दूसरे जो कमर्शियल कंपनीज हैं उनके लिए ये रिसर्च होके यहाँ पे प्रोडक्ट्स बनेंगे, जिसमें यूनिवर्सिटी और हमारा दोनों का इक्वल योगदान होगा। मुंबई में SNDT वुमेन्स यूनिवर्सिटी है, जुहू में उनका कैंपस है बहुत बड़ा, जहाँ पे करीब 6,000 गर्ल स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ती है। तो यहाँ पे हमने स्टेट ऑफ द आर्ट रोबोटिक्स IoT एंड एम्बेडेड लैब हमने एस्टेब्लिश की है। करीब 20 लाख रुपए के लैब है ये। यहाँ पे अलग अलग लर्निंग टेक्नोलॉजीज जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो ये लड़कियाँ पढ़ेंगी। इंडस्ट्री प्रोजेक्ट जो होते हैं वो यहाँ पे लाए जाएंगे, जो ये हमारे स्टूडेंट्स ये प्रोजेक्ट्स करेंगे। यहाँ पे काफ़ी रिसर्च और डेवलपमेंट एक्टिविटीज भी होंगी, जिनके जो आइडियाज ये गर्ल्स स्टूडेंट्स निकालेंगे उसके ऊपर इनका R&D का मौका मिलेगा। R&D करके उनका जो प्रोडक्ट प्रोटोटाइपिंग है वो भी यहाँ पे वो कर पाएंगे। वंस द प्रोडक्ट प्रोटोटाइपिंग इज डन, देन द प्रोडक्ट कमर्शलाइजेशन एंड द स्टार्टअप फैसिलिटी इज ऑल्सो अवेलेबल ओवर देयर फॉर द स्टूडेंट्स। 2017 में हमने ये कॉन्ट्रैक्ट लिया था इन कंसोर्शियम विद ESI फ्रॉम कोची केरला। गुजरात में स्टेट गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के लिए हम ये भारत का इंडिया का सबसे पहला रोबोट म्यूजियम बना रहे हैं, जिसका बजट अबाउट 125 करोड़ है। ये अभी अगस्त लिखा है मैंने यहाँ पे, लेकिन ये अभी दिसंबर में कंप्लीट होगा। ये दिस इज द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड रोबोट म्यूजियम इन द वर्ल्ड। ऑलमोस्ट अभी फिनिशिंग टचेस चल रहे हैं अभी इसके ऊपर। इसमें करीब 180 प्रकार के अलग अलग रोबोट एग्जिबिट्स होंगे। यहाँ पे करीब 30 लाख विजिटर्स हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये दिसंबर में ये खत्म करके अगले 5 साल का ऑपरेशनल मेंटेनेंस भी हमारे पास होगा। तो आप सबको वहाँ पे हम इनवाइट कर रहे हैं, प्लीज आइए गुजरात में, अहमदाबाद में आइए, साइंस सिटी में ये रोबोट म्यूजियम है, और यहाँ पे आके आप काफी सारा ले रहे हैं। ऐसे ही रोबोट म्यूजियम हम स्मार्ट सिटीज के लिए भी हम प्रपोज कर रहे हैं। 3 स्मार्ट सिटीज में इसका इन प्रिंसिपल अप्रूवल आ गया है। तो मे बी विद इन नेक्स्ट 6 months वी शुड बी वर्किंग ऑन अबाउट 3 डिफरेंट रोबोट और थीम म्यूजियम पार्क इन वेरियस पार्ट्स ऑफ इंडिया विद द स्मार्ट सिटीज। ये हमारे पार्शियल क्लाइंट्स है। ये क्लाइंट का मिक्स अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कॉरपोरेट भी हैं, कॉरपोरेट कंपनीज भी हैं, गवर्नमेंट भी हैं, स्कूल्स भी हैं, यूनिवर्सिटीज भी हैं। तो फ्रेंड्स, एट अ ग्लांस अगर हम देखेंगे तो वी आर मेकिंग इंडियाज फर्स्ट रोबोट म्यूजियम। वी हैव ऑपरेशंस इन 7 डिफरेंट कंट्रीज। वी हैव लॉट ऑफ इंटरनेशनल पार्टनर्स। वी आर ऑल्सो कंडक्टिंग मिलिट्री रोबोटिक कॉम्पिटिशन विद कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग। वी हैव अवर ओन R&D डिपार्टमेंट। We have trained more than 5 lakh students till now. हमारे जो students हैं इनको हम international exposures भी देते हैं। काफ़ी सारे schools और universities के साथ हमारे tie-ups हैं। India के biggest robotics competition हम conduct करते हैं। जो robot kits है वो हम खुद बनाते हैं। और हमने innovation and incubation centers universities में हमने establish किए हैं।
फ्रेंड्स इतना सारा करके भी आई फेल्ट दैट देर इज सम मिसिंग लिंक, कुछ तो हमारे से छूट रहा था, क्योंकि हम ट्रेनिंग तो दे रहे थे बच्चों को, हम टेक्नोलॉजी सिखा रहे हैं बच्चों को, हम स्किल डेवलपमेंट सिखा रहे हैं बच्चों के लिए, हम रोबोटिक्स कॉम्पिटिशन ले रहे हैं, लेकिन इसके आगे क्या होगा? ट्रेनिंग हमने दिया है, रोबोटिक्स कॉम्पिटिशन भी कंडक्ट कर ली है, बट हाउ आर वी गोइंग टू प्रमोट दिस किड्स इन टर्म्स ऑफ स्टार्टअप या इन टर्म्स ऑफ यू नो प्रिपेयरिंग देम फॉर द रियल वर्ल्ड और इनकलकेट द रिसर्च एंड डेवलपमेंट एबिलिटी इन टू देम और इनकलकेट बेस्ट लर्निंग एबिलिटीज और बेस्ट लर्निंग प्रैक्टिसेस इन टू देम. तो इसके लिए वी फाउंड दिस स्टेमी कोएलिशन वेयर STEM, that is science, technology, engineering and mathematics. STEM aata hai. I is for innovation and invention rather, and E is for entrepreneurship. So here what we are looking at, STEM with invention and entrepreneurship, which will be now equal to a great innovation. So yahan pe students ko hum science, technology, engineering, mathematics ye bhi sikhate hai. Yahan pe student ko hum invention education bhi sikhate hai. I will come to what is invention education. It's a very interesting theme. And यहाँ पे हम बच्चों को entrepreneurship के लिए भी तैयार करते हैं. जैसे हम खुद entrepreneur है या हम खुद entrepreneur होना चाहते हैं, तो हम दूसरों को भी entrepreneurs बना सकते हैं. ये school students को भी हम entrepreneurs बना सकते हैं. और इसमें से हम एक innovative India हम बनाएंगे. तो ये जो invention education है, ये क्या है? Invention education is brought or devised by Invention Convention Worldwide, the Henry Ford. The Henry Ford is a museum in US. जो हमारी Ford car है, जिसको जो Ford car को जिन्होंने invent किया था, उनका नाम है Mr. Henry Ford. तो ये Mr. Henry Ford जो है, ये बहुत बड़े inventor थे. अपने time में इन्होंने बहुत inventions किए थे, काफी controversies भी हुई थी. आप इनका एक movie है, वो भी देखिए. इनका इनके ऊपर काफी सारे books लिखे गए हैं, इनके biography भी पढ़िए. It's a very interesting biography, very interesting person. So इन्होंने इनका ये किया था कि बच्चों को invention education हमने सिखाना चाहिए, बच्चों को हमने innovative बनाना चाहिए, बच्चों को हमको research में लगाना चाहिए, इनको research कैसे किया जाए scientifically, ये हमने उनको पढ़ाना चाहिए. क्योंकि अगर ये हम करेंगे तो कोई भी देश की एक जो foundational नींव जो होती है वो बहुत अच्छी तरह से बन सकती है और वो देश आगे तरक्की करेगा बड़ी. तो ये जो इन्वेंशन कॉन्वेंशन है, ये हमने फर्स्ट टाइम अभी इंडिया में लाया हुआ है. तो ये इन्वेंशन कॉन्वेंशन क्या है? तो ये आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे ये इन्वेंशन कॉन्वेंशन भरा हुआ है. यहाँ पे जो कार्डबोर्ड्स लगे हुए हैं, वो स्टॉल्स हैं, जो बच्चों ने वो स्टॉल्स क्रिएट किए हैं कार्डबोर्ड से. तो कार्डबोर्ड तो कहीं से भी ला सकते हैं, तो इट्स अ लो की आइटम. और ये जो बूथ उन्होंने तैयार किया है ये कार्डबोर्ड से, तो ये कार्डबोर्ड के बूथ में वो अपने जो इन्वेंशन किए हैं वो इन्वेंशन वहाँ पे वो दिखा रहे हैं, वहाँ पे वो उस इन्वेंशन का वो वहाँ पे प्रेजेंटेशन कर रहे हैं. और बाकी फिर ये विजिटर्स वहाँ पे आए हुए हैं, ये अलग अलग बूथ्स पे जाके वो देख रहे हैं कि क्या क्या उन्होंने इन्वेंशन किए हैं, उनसे समझ ले रहे हैं कि हाउ दिस इन्वेंशन इज हैपेंड एंड दे आर प्रमोटिंग दिस किड्स ऑल्सो फॉर और इंस्पायरिंग दिस किड्स ऑल्सो टू डू मोर. ये कैसे होता है, ये इन्वेंशन कॉन्वेंशन कैसे होता है? इसे इन्वेंशन कॉन्वेंशन ये केटवेल के स्टूडेंट्स के लिए होता है. केटवेल मतलब केजी टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स, जिसमें प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन होता है. कोई भी इन्वेंशन अगर करना है तो पहले प्रॉब्लम चाहिए. तो वेर एवर द प्रॉब्लम इज वी आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम. सो वी साइंटिफिकली टीच देम हाउ टू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम. वंस द प्रॉब्लम इज आइडेंटिफाइड, वो प्रॉब्लम को सॉल्व करना है उनको, बच्चों को. तो ये बच्चों ने और उनके माँ बाप ने ये मिलकर करना है, क्योंकि बच्चों को मेंटरिंग लगेगा. तो द पेरेंट्स आर द राइट पीपल टू गिव द मेंटरिंग. एंड वंस दे कंप्लीट दैट, वंस दे डू दैट, देन द नेक्स्ट स्टेप इज टू मेक द प्रोडक्ट एंड देन फर्दर स्टार्ट अ बिजनेस, दैट इज बिकम एन एंटरप्रेन्योर. एंड इसमें उनका क्रिएटिव स्किल्स और उनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है, जिसमें से उनका इन्वेंशन, इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप फॉर लाइफ ये उनको मिलता है इसमें से. ये काफी सारे YouTube के वीडियोज है, मैं आपको ये YouTube के वीडियो शेयर करूंगा. एट द एंड ऑफ द प्रेजेंटेशन आई विल शेयर दिस प्रेजेंटेशन टू एवरी वन ऑफ यू, सो दैट यू कैन ऑल्सो गो थ्रू दिस एंड यू कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड दिस मोर, बिकॉज दिस इज अ वेरी गुड प्रोग्राम विच आई थिंक यू शुड लुक एट इंट्रोड्यूसिंग इन योर सिटी और इन योर एरिया.
तो ये प्रोग्राम के डिटेल्स है, ये 6 से 12 हफ्ते का प्रोग्राम है डिपेंडिंग ऑन द एज ग्रुप ऑफ द स्टूडेंट। ये स्टैंडर्ड बेस्ड इंस्ट्रक्शनल प्रोग्राम है विच नेचुरली हाईलाइट साइंस एंड इंजीनियरिंग प्रैक्टिसेस। तो इसका जो करिकुलम है ये करिकुलम काफ़ी फ्लेक्सिबल है और ये प्रोग्राम जो है ये बहुत इनएक्सपेंसिव प्रोग्राम है। इसमें कम्युनिटी और पेरेंट इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि जो स्टूडेंट है वो स्टूडेंट ने आपसे सीखने के बाद जब वो घर जाएगा तो उसको पेरेंट्स के साथ डिस्कस करना है, कम्युनिटी में मे बी उसके चाचा मामा यू नो नेबर्स इनके साथ उनको डिस्कस करना है, वो बच्चे जब इस प्रकार के क्वेश्चंस उनको पूछेंगे तब यू नो एवरीवन गेट्स वेरी इन्वॉल्व्ड इनटू दैट एंड एवरीवन वांट्स टू हेल्प आउट द चाइल्ड। सो देर इज अ बॉन्डिंग विच इज हैपनिंग नेबर्स का या कम्युनिटी का। तो इनका सारों का इन्वॉल्वमेंट इसमें होता है और इनको बच्चों को इसमें से हेल्प मिलती है टू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, टू सॉल्व द प्रॉब्लम, टू मेक अ प्रोटोटाइप एंड टू मेक अ प्रोडक्ट आउट ऑफ इट। इसमें स्टूडेंट्स को लोकल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे एंड ग्लोबल लेवल पे रिकग्निशन के अपॉर्चुनिटीज है। ये प्रोग्राम जब हम करते हैं तो ऐसा नहीं होता है कि अगर समझो 4th स्टैंडर्ड का एक स्टूडेंट है जिसने इस साल आपके साथ लिया पार्टिसिपेट किया तो अगले साल नहीं करेगा, वो अगर इस साल किया है तो 100% अगले साल करेगा, 5th स्टैंडर्ड में करेगा, फिर बाद में 6th स्टैंडर्ड में करेगा, 7th स्टैंडर्ड में करेगा। तो जब तक वो स्कूल से बाहर नहीं निकलता है तब तक आपके साथ वो पार्टिसिपेट करते रहेगा। जब तक वो आपके साथ पार्टिसिपेट कर रहा है हर साल, इसका मतलब है कि उसका यहाँ पे ये K-12 ये इन्वेंशन एजुकेशन प्रोग्राम में उसका इंटरेस्ट बढ़ रहा है, वो रिसर्च और कर रहा है, वो इसमें और भी ज्यादा प्रोडक्ट्स डेवलप कर रहा है। और ऐसे काफी सारे एग्जांपल्स हैं जो मैं आपको अभी दूंगा थोड़ी देर में जो US में हुए हैं। व्हाट आर द बेनिफिट्स टू द स्टूडेंट, दैट दिस इज अ कंप्लीटली स्टूडेंट जनरेटेड प्रोसेस, ये स्टूडेंट ने ही करना है। एक बार आपने उसको ट्रेनिंग दे दिया उसके बाद ये स्टूडेंट ने ही करना है। तो स्टूडेंट ने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना है और स्टूडेंट ने ही प्रॉब्लम सॉल्व करना है। हाँ, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ही कैन टेक हेल्प फ्रॉम अदर पीपल, फ्रॉम हिज पेरेंट्स और फ्रॉम द कम्युनिटी। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि इसकी वजह से उसका कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप होते हैं, इसके रिसर्च स्किल्स डेवलप होते हैं, उसको एक रियल लाइफ अपॉर्चुनिटी मिलती है जिसकी वजह से वो सबके लिए अच्छा काम कर सकता है और वो अच्छा ही अचीव कर सकता है। ये उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी भी है उसका ओरिजिनल क्रिएटिविटी और इनोवेटिवनेस दिखाने के लिए। काफी बच्चे आपको आपके अगल बगल में होंगे, आपको आपके खुद के भी बच्चे होंगे या आपके भाई के होंगे, बहन के होंगे, रिलेटिव्स के होंगे, जो आप देखते होंगे बच्चों को, तो दे आर वेरी वेरी इनोवेटिव, दे आर वेरी अग्रेसिव, दे आर वेरी हाइपर एक्टिव। अभी ये जो सारा जो उनका जो नेचर है, ये जो सारे जो ट्रेट्स जो आप देख रहे हैं, अग्रेसिवनेस, यू नो हाइपर एक्टिवनेस, इनोवेटिवनेस, क्रिएटिवनेस, इनको चैनलाइज करना बहुत जरूरी है। अगर ये चैनलाइज हम करेंगे तो ये बच्चे जो है आगे चल के काफी अच्छा इनोवेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप उनको एक चांस दे रहे हो उनका टैलेंट शो करने के लिए और उनका टैलेंट को इस्तेमाल करने के लिए। आगे चल के ये जो बच्चे हैं, अगर इन्होंने बिजनेस में भी नहीं आए तो भी ये जब वो जॉब करेंगे तो उनका ऑलरेडी आपने जो इनोवेशन डेवलप किया है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी डेवलप की है, कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप की है, कोलैबोरेशन एक्टिविटी डेवलप की है, कोलैबोरेशन सबके साथ मिलकर काम करने की, ये सारी चीजें जो है वो आगे चल के उसको जॉब करने में भी उसको मददगार साबित होंगी, जॉब करने में भी उसको वो आसानी हो जाएगी। इसमें ये कुछ मूवमेंट्स हैं जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये बच्चे मजा भी कर रहे हैं, उनका काम भी कर रहे हैं, उनके प्रोडक्ट्स भी डेवलप कर रहे हैं, इनोवेशंस भी कर रहे हैं, प्राइजेस भी ले रहे हैं एंड दे आर शोकेसिंग देयर प्रेजेंटेशंस आल्सो। सो दिस इज व्हाट वी आर लुकिंग एट डूइंग इट इन इंडिया। वी हैव ऑलरेडी डन दिस सो मेनी टाइम्स इन इंडिया। We have brought first tech challenge to India. We have brought robotics to India. We have brought military education, military competition in India. So, yeah, this is a new thing that we are bringing in, and I'm very sure that this thing, this invention convention program is going to create a great opportunities for everyone, for students, for parents, for schools, for you as a businessman, and for people. Who would use the products that this child would have developed. ये जो बच्चे ने जो products बनाएंगे ये products भी काफी सारे लोग use करेंगे। मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि कैसे कैसे innovative products develop हुए हैं इसमें। तो ये हमारा mission है
अभी कि जो स्कूल के जो बच्चे हैं उनको हर स्कूल में हमको रीच आउट करना है, हमको उनको इन्वेंटर बनाना है, एंटरप्रेन्योर बनाना है, एंड उनको K-12 में ही उनको एक करियर पाथ देना है। काफी सारे पेरेंट्स आज 10th में 12th में कंफ्यूज होते हैं, बच्चे भी कंफ्यूज होते हैं आगे चल के करना क्या है, बट अगर हम ये प्रोग्राम में ये बच्चों को डालते हैं, ये प्रोग्राम में ये बच्चा काम करता है, ये प्रोग्राम में ये बच्चा पार्टिसिपेट करता है, तो उसको अपने अपनी एक लाइफ की एक व्हाट यू कॉल दैट, एक पर्पस मिल जाएगा उसको, और उसकी वजह से ये बच्चे दे विल बी एबल टू फाइंड देयर ओन करियर आगे चल के, जो मुझे क्या करना है। तो इनको ये सारे जो चीजें, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग, एंटरप्रेन्योरशिप, क्रिएटिव स्किल्स फॉर लाइफ, ये सारी चीजें आप इनको सिखाएंगे ये प्रोग्राम में। अगर हम ये प्रोग्राम अगर हम देखें और स्टेम स्किल्स अगर हम देखें, जो मैंने आपको बताया था, मैथ, साइंस, साइंस टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैथमेटिक्स, तो स्टेम में उनको क्या क्या स्किल्स मिलते हैं कि उनको मैथ्स उनका अच्छा होता है, साइंस उनको अच्छा होता है, दे नो हाउ टू फॉलो द डायरेक्शंस, दे नो हाउ टू अप्लाई रूल्स एंड फॉर्मूलाज, दे कैन मेक स्ट्रक्चर्ड डिसीजन मेकिंग, एंड दे ऑल्सो कैन मेक द बेसिक प्रॉब्लम सॉल्विंग। नाउ हम अभी हमको क्या करना है उनके साथ कि हमको उनकी जो एबिलिटी टू सॉल्व अनडिफाइंड प्रॉब्लम्स, पहले वो डिफाइंड प्रॉब्लम्स वो करते थे, कोई भी कंपटीशन में अगर कोई बच्चा हिस्सा लेता है रोबोटिक्स के कंपटीशन में या कोई भी कंपटीशन में, तो उसका जो प्रॉब्लम है वो डिफाइंड होता है, तो उसको उस डिफाइंड प्रॉब्लम में ही काम करना होता है। लेकिन यहाँ पे हम उसको अनडिफाइंड प्रॉब्लम में काम करने की एबिलिटी उसकी हम डेवलप कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम उसको बोल रहे हैं कि उसको इन्वेंशन करना है, तो इन्वेंशन किस चीज पे करना है ये हम नहीं बोल रहे उसको, ये उसको खुद को ढूंढ के निकालना है। तो इन्वेंशन वो कोई भी चीज पे कर सकता है, मे बी एक उसको उसको प्रॉब्लम आता है, घर में पानी नहीं आ रहा है, तो दिस कुड बी अ प्रॉब्लम, या घर में पानी आ रहा है लेकिन जो पानी की टंकी है वो ओवरफ्लो हो रही है, दिस इज अनदर प्रॉब्लम। ओके, गैस का एक प्रॉब्लम है, सफाई नहीं हो रही ये एक प्रॉब्लम है, या सफाई ठीक से नहीं हो रही ये एक प्रॉब्लम है। तो ये जो प्रॉब्लम्स अगर हम देख रहे हैं, तो दीज आर ऑल कम्प्लीटली अनडिफाइंड प्रॉब्लम्स, एंड ऑन दिस प्रॉब्लम ही हैज टू वर्क आउट अ सॉल्यूशन, ही और शी हैज टू वर्क आउट अ सॉल्यूशन। तो ये एबिलिटी आप उसको बढ़ावा कर रहे हैं उसकी, उसकी आप जो एबिलिटी और जो बढ़ा रहे हैं, जिसमें जो प्रीवियसली जो उसने कंसेप्ट्स और रूल्स जो सीखे हैं उसके परे जाके उसको ये प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं, ये एक नई एबिलिटी आप उसमें डेवलप करोगे। देन एबिलिटी टू कंसिडर नॉवेल अप्रोच टू ओल्ड प्रॉब्लम्स, कि हम जो देख रहे हैं कि भाई जो पानी नहीं आ रहा है, या पानी ज्यादा आ रहा है, या गैस नहीं आ रहा है, ये आपके लिए और हमारे लिए रेगुलर प्रॉब्लम्स है, बट ये बच्चे के लिए ये दिस इज अ न्यू प्रॉब्लम, बिकॉज ही इज कम इन टू द वर्ल्ड फॉर द फर्स्ट टाइम। You and me have been there for 35-40 years, but he's come for the first time, he is understanding it for the first time, and he's another one thing is very important, that he's taken birth in an internet era, jahan pe internet uska right hai, it is not, jaise hum bata rahe ki are internet nahi hai, chalo theek hai koi baat nahi, to humko kyunki humko pata hai ki are humne without internet bhi humne jiya hua hai, lekin usne to zindagi aisi dekhi nahi hai without internet ki, to uske liye for him internet has become a right. Electricity has become a right. हमको तो पता है यार electricity जाती है तो 2-3 घंटा जाती है, वापस आएगी कोई बात नहीं, दूसरा काम कर लेंगे, but for him it is a problem. So he has to look at these old problems from a very new different point of view. So that ability will get developed with him. And ability to generate alternative solutions. तो जैसे ये अभी जो old problems है, इसके लिए alternative solutions क्या है, ना कि इसको मान के हम इसको एक अपने जिंदगी के हिस्सा मान ले और चले आगे, लेकिन इसके लिए हम अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस क्या निकाल पाएंगे, ये हम उनको सिखा रहे हैं, ये वो सीखते हैं, ये एबिलिटी उनमें डेवलप हो जाती है। दूसरा हम ये देखते हैं इसमें द एट्रीब्यूट्स दैट वी डिजायर इन द थर्ड कॉलम दैट यू सी इज लीडरशिप, क्रिएटिविटी, एबिलिटी टू डील विद एम्बिग्युटी, क्योंकि अगर ये अनडिफाइंड प्रॉब्लम है तो इसमें एम्बिग्युटी बहुत होंगी, तो हाउ डू वी काउंटर दिस एम्बिग्युटी, हाउ डू वी टेक केयर ऑफ दिस एम्बिग्युटी। Perseverance and passion, कि undefined problem है भाई, इसके पहले तो solve हुआ नहीं है, किसी ने solve करने की कोशिश की नहीं है, पानी नहीं आता है तो बहुत पुराना, सदियों पुराना problem है, तो इसको solve करने के लिए उसका passion बहुत जरूरी है,
और उसका परसिवरेंस बहुत जरूरी है. परसिवरेंस मतलब उसकी उसको उसके पीछे लग के वो काम करवा के लेने की क्षमता, ये उसमें डेवलप होता है. रिसोर्सफुलनेस, अगर कोई प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो उसके लिए काफी चीजें लगेंगी, तो वो जो चीजें लगेंगी वो कहाँ से इकट्ठा करनी है, उसके लिए रिसोर्सेस डेवलप करने पड़ेंगे. सो उसका रिसोर्सफुलनेस उसका बढ़ेगा. एंड सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, मतलब ये प्रॉब्लम मैंने आइडेंटिफाई किया है तो मैंने सॉल्व करना है, तो उसकी जिम्मेदारी और इसका दायित्व मुझ पे है. ये जो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है, अगर आप देखोगे आपने सारों ने इतने टाइम काम किया है, किसी ने बिजनेस किया है, किसी ने जॉब किया होगा, तो ये सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है अपने इंडिया में. तो ये सेल्फ अकाउंटेबिलिटी जब तक अपने लोगों में डेवलप नहीं होती या जनरेट नहीं होती है, तब तक हमारा भी आगे बढ़ना मुश्किल है. नहीं तो फिर वही अपना जुगाड़ टाइप काम चलता है. तो ये जुगाड़ अभी बंद होना चाहिए. वी हैव टू गो थ्रू द साइंटिफिक प्रोसेस. सो व्हाट वी आर लुकिंग एट, आप जो नीले बैंड में देखेंगे, दैट इज साइंटिफिक मेथड, इंजीनियरिंग डिजाइन प्रोसेस प्लस इन्वेंशन प्रोसेस एंड एंटरप्रेन्योरशिप प्रोसेस. इसमें से हम जनरेट करेंगे क्रिएटिव थिंकर्स, इंजीनियर्स, एंटरप्रेन्योर्स, साइंटिस्ट एंड इन्वेंटर्स. सो दिस इज आवर गोल फ्रेंड्स. हमको डेवलप करने हैं क्रिएटिव थिंकर्स, हमको डेवलप करने हैं अच्छे इंजीनियर्स, हमको डेवलप करने हैं अच्छे एंटरप्रेन्योर्स, सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स, हमको डेवलप करने हैं साइंटिस्ट और हमको डेवलप करने हैं इन्वेंटर्स. और ये कहाँ से होगा? ये अपने स्कूल के बच्चों से ही होगा. यहाँ पे हमको ये शुरुआत करनी है. कई बार अब हम ये सोचते हैं कि हमारे जो स्कूल के बच्चे हैं इनका भविष्य क्या होगा, तो इनका भविष्य ठीक है, मतलब आगे चल के तो डिसाइड हो ही सकता है, लेकिन इनका भविष्य आज वो खुद लिखने की उनके पास उतनी क्षमता है और उतनी रिसोर्सेस है, और आप ये प्रोग्राम वहां पे उनके साथ ले जाके उनको ये आप दिखा सकते हैं. सो फॉर एवरी किड एंड फॉर एवरी स्किल देयर इज अ डिफरेंट प्रोसेस. नॉट एवरी किड इज गोइंग टू बी कंप्यूटर ओरिएंटेड, नॉट एवरी किड विल वॉन्ट टू बिकम अ become an engineer, not every kid would want to become anything. So यहाँ पे कोई farmer भी हो सकता है, कोई engineer हो सकता है, कोई computer भी हो सकता है, कोई खुद का कुछ कर सकता है. तो अलग अलग चीजें हुए हैं इसमें. तो ये जो invention education program जो है या जो invention convention program है, ये completely अलग program है. ये program जो है इसमें बच्चों की जो inherent क्षमता है उसको develop करता है, उसकी जो liking है वहां पे वो जा सकता है, उसका जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट का काम वो कर सकता है और उसमें इनोवेशन कर सकता है, उसमें इन्वेंशन कर सकता है, उसमें एंटरप्रेन्योरशिप कर सकता है, उसमें प्रोडक्ट डेवलप कर सकता है. तो दिस इज अ प्रोग्राम विच इज फॉर एवरी चाइल्ड, फॉर एनी स्किल एंड फॉर एनी इंटरेस्ट, नॉट ओनली इंजीनियर्स. सो हियर व्हाट वी आर लुकिंग एट इज बिल्डिंग अ फ्यूचर वर्कफोर्स. When we say that we are looking at building future workforce, what do we mean by that? We mean that we want to equip the students with these skills. और ये skills क्या है? इनके entrepreneurship skills है, invention skills है और इनके STEM skills है. अब STEM education और invention and entrepreneurship education अगर हम ये देखेंगे तो इनमें फर्क क्या है? तो STEM में अगर हम देखेंगे तो STEM में kids are given well-defined problems to solve in structured environments. मतलब जो robotics का जो program है वो STEM education में आएगा, या जो maths related programs है वो STEM में आएंगे, science related program है वो STEM में आएंगे. तो ये सारे जो program है, ये सारे program इसमें उसको problems जो है वो well-defined होते हैं कि ये problem मुझे sort out करना है. But whereas invention education and entrepreneurship में क्या होता है? The problems are always ill-defined. They are not defined problems. And there are a lot of opportunities to exploit. So, ye unko hum sikha rahe hain. Aur ye sikha ke, we are looking at developing them as a STEMI graduate. That is science, technology, engineering, mathematics, invention and entrepreneur. So, ye process humko ye student ke saath karni hai. So, what is the invention process? Agar hum invention process ko dekhe, to ye invention process kya hai? How does this invention process happen? इसका training कैसे होगा? ये भी आपके दिमाग में अभी आता होगा कि हम ये invention process तो हमको तो पता नहीं है, तो हम ये कैसे training करेंगे? How do we? It's a very simple process, very very simple process. Of course, you will be given training on that, but it's a very very simple process. If you understand this chart, ये जो बीच में जो chart दिया है invention process का, ये अगर हम
अंडरस्टैंड करेंगे तो वी विल अंडरस्टैंड ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द प्रोग्राम. सो फर्स्ट हमने देखा है कि फाइंड द प्रॉब्लम. सो यू हैव टू फाइंड द प्रॉब्लम. वंस यू फाइंड द प्रॉब्लम डू बैकग्राउंड रिसर्च. जो एक प्रॉब्लम है समझो, लेट्स टेक फॉर एग्जांपल अ प्रॉब्लम, लेट्स से पानी ओवरफ्लो होता है. ओके, पानी ओवरफ्लो होता है टंकी में से, तो किसी को जाके वहां पे वो कॉक जो है उसको ऑफ करना पड़ता है. ठीक है, तो अभी ये प्रॉब्लम हमारा ये है कि पानी ओवरफ्लो होता है एंड जाके वो नल बंद करना पड़ता है. तो ये प्रॉब्लम बेसिकली क्या है, मतलब पानी ओवरफ्लो हो रहा है ये प्रॉब्लम है, या जाके नल बंद करना पड़ता है ये प्रॉब्लम है. तो दोनों प्रॉब्लम एक दूसरे से रिलेटेड है. तो इसके ऊपर हम बैकग्राउंड रिसर्च करेंगे. बैकग्राउंड रिसर्च करके हम एक प्रपोज, एक सोल्यूशन हम प्रपोज करते हैं कि भाई हम इसको वाटर सेंसर्स लगा देते हैं. पानी की टंकी में हम सेंसर्स लगा देंगे. सेंसर्स हम लगाएंगे तो उस पानी उस लेवल तक आएगा, उधर तक आएगा तो मोटर कट ऑफ हो जाएगा. तो हमको जाके मतलब पानी ओवरफ्लो भी नहीं होगा और किसी को जाके वहां पे उसको जो कॉक है वो या नल है उसको बंद करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी. ये सब अपने आप हो जाएगा. तो ये हमने सॉल्यूशन हमने प्रपोज कर दिया. अभी ये सॉल्यूशन प्रपोज करने के बाद इसकी रिक्वायरमेंट्स हमको स्पेसिफाई करनी है. सो स्पेसिफाई द रिक्वायरमेंट्स. तो परफॉर्म साइंटिफिक प्रोसेस इफ नीडेड टू डिटरमाइन न्यू ऑप्शंस एंड डेवलप कंपोनेंट्स नीडेड फॉर द सॉल्यूशन. तो अभी इसके लिए हमको कंपोनेंट्स क्या लगेंगे, ये सॉल्यूशन क्या है, इसमें हमको एक सेंसर लगेगा, वायर्स लगेंगे, माइक्रो कंट्रोलर लगेगा, उसके लिए प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा, दिस दैट. तो ये इसका ब्रेनस्टॉर्मिंग एंड इवेल्युएशन होगा और उसका सॉल्यूशन होगा. इसके साथ ही इसके अलावा और कोई दूसरे सॉल्यूशंस हो सकते हैं क्या, इसके ऊपर भी डिस्कशंस होगा. ये डिस्कशन करके फिर हम ये डेवलप अ प्रोटोटाइप फॉर द सॉल्यूशन. तो ये जो सॉल्यूशन है इसके लिए हमने एक प्रोटोटाइप डेवलप किया. फिर वो प्रोटोटाइप हम जाके टेस्ट करेंगे. जब वो हम टेस्ट करेंगे तो उसका हमको एक डेटा आएगा, उसके डिजाइंस कैसे हैं, क्या है. हम 10 लोगों को ये बना के देंगे, 10 लोगों को जाके बोलेंगे कि ये आपके घर में लगा दीजिए और इसमें से हमको आप रिपोर्ट कीजिए कि आपका फीडबैक क्या है. तो कोई आके बोलेगा यार ये तो बहुत ही भद्दा है, ये बहुत बड़ा है. कोई बोलेगा बहुत छोटा है. कोई कहेगा कि अरे इसमें आप ये कर दो, उसमें वो चेंजेस कर दो, उसमें वो कर दो. तो ये सारे जो चेंजेस है, ये सारे जो फीडबैक्स है, ये सारे फीडबैक्स लेके वापस हम उसके ऊपर काम करके अगेन वी विल कम बैक एंड डेवलप द प्रोटोटाइप सॉल्यूशन. जैसे आप ये यहाँ पे लाइंस देख रहे हैं तो दीज लाइंस आर गोइंग बैक एंड कमिंग बैक. तो ये इट्स अ प्रोसेस विच विल हैपन एंड देन यू विल फाइनली कम आउट विद अ सॉल्यूशन विच मीट्स द रिक्वायरमेंट. वंस द सॉल्यूशन, सो सॉल्यूशन मीट्स रिक्वायरमेंट पार्शियली और नॉट एट ऑल. तो ये राइट वाला जो है ये अगर होगा तो अगेन यू गो बैक, डेवलप अ सॉल्यूशन, टेस्ट द सॉल्यूशन एंड देन वेदर द सॉल्यूशन मीट्स द रिक्वायरमेंट, यस, देन यू कम टू योर प्रोटेक्ट आईपी इफ नेसेसरी. तो अगर आपने जो सॉल्यूशन निकाला है वो एक यूनिक सॉल्यूशन है, उसका प्रोसेस एक यूनिक है, उसका डिजाइन यूनिक है, तो आप उसका आईपी लेना बनता है. आईपी इज योर जो उसका जो ये है उसका मतलब जो आपका ओनरशिप है, वो आपका ओनरशिप वो डिजाइन प्रोसेस पे आ जाएगा उसका. एंड वंस यू हैव अक्वायर द आईपी यू कैन अनाउंस द इन्वेंशन. वंस यू अनाउंस द इन्वेंशन देन यू लाइसेंस द इन्वेंशन एंड यू स्टार्ट और यू स्टार्ट मार्केटिंग द प्रोडक्ट और यू डू बोथ. सो दिस इज अ इन्वेंशन प्रोसेस. यही इन्वेंशन प्रोसेस हमको ये बच्चों को सिखानी है. ये आज हमको पता चली है, हमको ये बच्चों को सिखानी है. बच्चों को सिखाने का तरीका क्या है, वो तरीके का हम आपको ट्रेनिंग देंगे. उसका करिकुलम क्या है, वो करिकुलम हम आपको देंगे. उसके एक्टिविटीज है, वो एक्टिविटीज हम आपको बताएंगे. तो इसमें ये सिखाने के लिए वी डोंट रिक्वायर मच ऑफ अ टेक्निकल नॉलेज, वी डोंट रिक्वायर मच ऑफ अ यू नो इंजीनियर काइंड ऑफ अ पर्सन. वी जस्ट रिक्वायर अ पर्सन हु थिंक्स लॉजिकली, हु हैज गॉट गुड कम्युनिकेशन स्किल्स, हु कैन जेल विद स्टूडेंट्स, विद किड्स एंड हैव फन विद देम. वो हंसते खेलते उनको ये सिखा देगा. तो ये जो भाई अभी हमने जो प्रोसेस देखा उसका ये 7-step इन्वेंशन प्रोसेस है. सो दिस प्रोसेस, दिस 7-step इन्वेंशन प्रोसेस, दिस प्रोसेस इज अ पार्ट ऑफ डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस. सो वॉट इज द डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस? आइडेंटिफाइंग, अंडरस्टैंडिंग, आइडिएटिंग, डिजाइनिंग, बिल्डिंग, टेस्टिंग एंड कम्युनिकेटिंग. यही जो हमने अभी थोड़ी देर पहले डिटेल में डिस्कस किया. हमने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किया, प्रॉब्लम को हमने अंडरस्टैंड किया, उसका सॉल्यूशन हमने निकाला, उसका सॉल्यूशन निकाल के हमने उसको आइडिएट किया, काफी लोगों के साथ हमने मिला,
और वहां पे उनको हमने उनसे फीडबैक्स लिया, वो करके फिर हमने एक डिजाइन किया प्रोटोटाइप। इनिशियल प्रोटोटाइप डिजाइन करने के बाद हमने वो प्रोटोटाइप का पूरा एक एज अ प्रोडक्ट बनाया है हमने उसको, और फिर बाद में हमने उसका टेस्टिंग किया। टेस्टिंग करने के बाद हमने वापस उसको फीडबैक लेके उसमें चेंजेस करके हमने फिर देन वी स्टार्टेड कम्युनिकेटिंग विद द पीपल अबाउट व्हाट वी हैव ऑलरेडी डन। सो दिस इज अ 7-step इन्वेंशन प्रोसेस विच यू विल बी टीचिंग टू द चाइल्ड, टू द स्कूल स्टूडेंट्स फ्रॉम ग्रेड 1 टू ग्रेड 12। नाउ वंस यू ट्रेन द स्टूडेंट्स इन दिस वेरियस थिंग्स, they as per their own age category, their own understanding, they will identify a problem, they will understand that problem, and they will further create ideation and they will make a prototype of that. And if that process is if that product or that solution is unique solution on a problem, they can also go in for a IP registration. IP is intellectual property registration. Wo karne ke baad wo uska आगे चल के बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। सो विद इन द बाय बीइंग इन स्कूल दे विल बी एबल टू स्टार्ट अ बिजनेस। सो माय यू नो इट इज ऑलवेज बीन माय ड्रीम यू नो सिंस आई एम इनटू स्टेम एजुकेशन फॉर सो मेनी इयर्स, इट इज ऑलवेज बीन माय ड्रीम कि मेरे से अगर एक भी साइंटिस्ट, एक भी बच्चा इंस्पायर होके जो हम ट्रेनिंग दे रहे हैं उसको, उसके लिए जो हम काम कर रहे हैं ये करके, वो एक भी बच्चा अगर एक साइंटिस्ट बनता है तो हमारी जिंदगी सफल हो जाएगी। हम नहीं बन पाए साइंटिस्ट, लेकिन हम साइंटिस्ट पैदा करेंगे, हम साइंटिस्ट बनाएंगे, हम रिसर्चर्स बनाएंगे, हम एंटरप्रेन्योर्स बनाएंगे जो आगे चल के हमारे देश के ही तरक्की में काम आएंगे। ये एक बच्ची है जिसने एक किट बनाया था, कैंसर सर्वाइवर, शी इज अ कैंसर सर्वाइवर, काइल सिमंड्स, उसने एक बैकपैक बनाया है उसने। तो ये बैकपैक जो है ये अलग अलग इसके लिए है बैकपैक उसका, तो इट्स अ वेरी गुड बैकपैक दैट शी इज मेड। सो इट्स अ वेरी सिंपल इनोवेटिव बैकपैक दैट शी इज मेड एंड शी इज नाउ डूइंग द प्रोटोटाइपिंग और उसका अभी उसका बिजनेस शुरू हो जाएगा। दिस इज वन चाइल्ड क्रिस। सो क्रिस स्टार्टेड इन 2003। तो ये देखिए आप उसमें 2003 में जो पिक्चर दिख रहा है उसमें दिख रहा है कि क्रिस ने ये चाइल्ड स्टेपिंग स्टूल बनाया है। चाइल्ड स्टेपिंग स्टूल मतलब क्या है कि जब ये छोटा था तो उसको कुर्सी में बैठने नहीं आ रहा था, क्योंकि कुर्सी उसके हाइट की नहीं थी, उससे उसके हाइट से ज्यादा थी। तो ये बंदे ने एक छोटा स्टेपिंग स्टूल बनाया जिसके ऊपर पैर रख के वो कुर्सी में जाके बैठे। इट्स ए इन्वेंशन, ओके, हाउएवर स्मॉल इट इज ए इन्वेंशन। तो ये एक उसने इन्वेंशन किया। ऑफ कोर्स वो इतना छोटा है तो उसको उसके माँ बाप का भी उसमें सपोर्ट मिला होगा और उसमें से उन्होंने ये बनाया होगा। बट यू नो दैट प्रोसेस स्टार्टेड विथ हिम इन 2003। ओके, दिस इज अ जर्नी दैट वी आर ट्रैकिंग। व्हेन ही वेंट टू, तो ये किंडरगार्टन में किया। व्हेन ही वेंट टू 2000, इन 2004 ही वेंट टू फर्स्ट ग्रेड। सो ही मेड अ नॉन स्पिल बाउल फॉर किड बेकर्स, जो बच्चे जो केक बेक करते हैं तो उसमें से नॉन स्पिल बाउल जो है वो उसने बनाया उसमें। फिर 2005 में इसने क्रॉक्स बाय क्रिस ये उसने बनाया रिस्ट प्रोटेक्टर्स के लिए। ये आप उसके हाथ में देख रहे हैं, ये रिस्ट प्रोटेक्टर्स उसने बनाया। फिर 2006 में उसने स्मोक बी गॉन डस्ट बस्टर अडेप्टर बनाया उसने व्हेन ही वाज इन थर्ड ग्रेड। फोर्थ ग्रेड में सॉफ्ट व्यूज कवर फॉर फ्लोरेसेंट लाइट्स। फिफ्थ ग्रेड में सोलर पावर्ड यूएसबी सन प्लग बनाया उसने। 2011 में सिक्स्थ ग्रेड में, सिक्स टू एट ग्रेड उसने ये मॉक्समी करके स्कूल सोशल नेटवर्किंग साइट उसने बनाई। एंड फिर बाद में उसने 2012 से 2015 में उसने ये बैटरी पावर कैमल मल्टी बैटरी चार्जिंग सिस्टम बना उसमें। अभी उसने ही हैज फाउंडेड टू कंपनीज, ही हैज फाइल्ड टू पेटेंट्स एंड ही हैज रेज्ड अबाउट $5,000 इन रेवेन्यूज। मतलब ये बेच के उसने $5,000 कमाए हैं। $5,000 मतलब करीब 35 4 लाख रुपया होगा, 3.5-4 लाख रुपया। एंड नाउ ही इज स्टडिंग एट MIT। तो ये जो चाइल्ड स्टेपिंग स्टूल बनाने वाला बच्चा है, ये इसने आज दो कंपनी बनाई है, दो पेटेंट्स फाइल किए हैं और ये आज MIT में पढ़ रहा है। तो दिस इज अ जर्नी, इफ यू सी दैट, अ क्लासिक जर्नी ऑफ अ चाइल्ड।
So this is what we are trying to do with these children, that you know, we give them small things जिसको वो आप बड़ा करें और वो बड़े जब हो जाए तो उसमें और भी काफी सारे वो चीजें वो कर पाए. Now this is a girl, Mallory. तो Mallory ने 7th grade में उसको continuously hiccups आते थे, हिचकियां आती थी उसको. तो अभी आप सोचिए, आप अगर हमको हिचकियां आती है तो क्या होता है? तो हमारी मम्मी डैडी हमको पहले बताते हैं कि भैया ऊपर देखो, पानी पियो, हिचकी चली जाएगी. हम वैसा ही करते थे. लेकिन इसने क्या किया, इसने हिचकियां जो आ रही है इसी, उसकी हिचकियां रुक नहीं रही थी. तब उसको समझा कि देर आर लॉट ऑफ पीपल इन द वर्ल्ड, और जो कैंसर पेशेंट्स है वो है जिनको हिचकियां आती है और उनकी हिचकियां रुकती नहीं है. तो उसने उसके ऊपर एक सोल्यूशन डेवलप किया एंड नाउ शी इज कम आउट विद अ इन्वेंशन विच इज कॉल्ड एज हिकपॉप. तो उसने लॉलीपॉप बनाया जिसमें ये एप्पल साइडर विनेगर शुगर एंड एक लॉलीपॉप है उसमें. तो ये सब करके उसने ये डिवाइस किया है. उसका ऑफकोर्स उसने प्रपोर्शन वगैरह सारे वर्कआउट किए. तो उसने ये सारा करके उसने ये हिकपॉप्स करके है कंपनी है उसने लॉन्च की. आप गूगल कीजिए आज भी हिकपॉप करके, ये जो स्पेलिंग है, और आपको hiccupop.com आपको दिखाई देगा जिसमें ये जो लड़की है Mallory Kiffman, नाउ शी इज द फाउंडर सीईओ ऑफ दैट कंपनी. तो शी स्टार्टेड दिस इन 7th ग्रेड एंड नाउ उसने उसी में उसका बिजनेस शुरू कर दिया है. ये बंदा है, क्या नाम है इसका, कीव. तो इसने लुका रिसियो. तो इसने इसकी जो ग्रैंड मदर थी, इसकी दादी जो थी, शी वॉज ऑन अ डेथ बेड. वो हॉस्पिटल में थी एंड शी वॉज ऑन अ डेथ बेड. उनका जाने का समय आ गया था. तो वहां पे जब ये दादी माँ थी तो उनको एक ऑक्सीजन मास्क लगाया हुआ था उनके प्रोटेक्शन के लिए. तो जब वो बात कर रही थी तो वो दूसरों से बात नहीं कर पा रही थी, और जो दूसरे लोग बात कर रहे थे वो सुन पा रहे थे, लेकिन दूसरे लोग ये क्या बोल रहे ये नहीं सुन पा रहे थे. तो ये बंदे के दिमाग में ये चीज रह गई. फिर इसने क्या किया, इसने जो ऑक्सीजन मास्क है, ऑक्सीजन मास्क के लिए उसने एक स्पीकर लगाया अंदर, एक माइक लगाया विच वॉज कनेक्टेड विथ अ स्पीकर थ्रू अ ब्लूटूथ. तो जब वो जो पेशेंट जो है, पेशेंट जब मास्क लगाते हैं, अंदर माइक लगाया हुआ है विच इज कनेक्टेड विद स्पीकर्स ऑन अ ब्लूटूथ, तो वो स्पीकर में से उनका आवाज आता है और लोगों का कम्युनिकेशन जो है, उनको जो पेशेंट को जो मिलने आए हुए जो विजिटर्स है उनका और पेशेंट का कम्युनिकेशन एकदम आसानी से हो पा रहा था. तो इसके लिए उसने काफी सारा मतलब टेस्टिंग वगैरह सब किया, ये सब ये प्रोसेस में करके उसने अभी ये कंपनी शुरू की है. और उसका ये नाम है ये मास्क का, मैसेज मास्क, जो जिसको अभी ट्यूब टॉकर करके नाम दिया गया है. इसकी भी इसने एक कंपनी शुरू कर दी है एंड ही इज गॉट लॉट ऑफ फंडिंग फॉर दैट कंपनी आल्सो. ये जोई ईगलस्टन है जिसने ये जो आइस का जो थिकनेस है वो मेजर करने के लिए उसने एक इन्वेंशन बनाया है एंड उसके लिए उसको पेटेंट भी मिल चुका है. वो अभी पढ़ रही है आगे. तो ये सारे अगर हम इन्वेंशन देखेंगे तो ये अभी जो 4th ग्रेडर ये मैडॉक्स प्रिचर्ड जो है, इसका मेजरिंग शॉवेल है, ये मेजरिंग शॉवेल आप देखिए. तो ये मेजरिंग शॉवेल को ही इज गॉट अवार्ड ऑफ $10,000 इन द जो अमेरिकन टॉक शो जो है, एक रियलिटी शो है शार्क टैंक्स करके, उसमें उसको $10,000 खड़े खड़े मिल गए थे. तो ये बाकी भी इन्वेंशन अगर आप देखोगे तो ये काफी सारे बच्चों ने इसके इन्वेंशन किए हैं. So here what we are looking at is invention and entrepreneurship. It builds on STEM with new lifelong skills. और यहाँ पे ये बच्चों को हम आगे चल के उनका उनका लाइफ करियर जो है यहाँ से चूज करने का उनको एक मौका भी मिलता है, प्लस उनका पर्सनैलिटी डेवलप होता है, प्लस उनमें काफ़ी सारे बदलाव भी आते हैं बच्चों में. So as this picture says, you know, we need to empower students and learners. You know why? Because you know, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये टीचर जो है ये बच्चों को बोल रहा है, I expect you all to be independent, innovative, critical thinkers who will do exactly as I say.
तो ऐसा ऐसा तो नहीं होगा ना, बिकॉज इफ यू वॉन्ट टू बी इनोवेटिव, इंडिपेंडेंट एंड क्रिटिकल थिंकर्स, दे हैव टू थिंक आउट ऑफ बॉक्स एंड दे हैव टू डू एज दे वॉन्ट. आज हमारे यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे टीचर बोल रहा है या जैसे माँ बाप बोल रहे हैं वैसे ही बच्चों को करना पड़ रहा है, या काफी सारे जो माँ बाप है वो इसमें से ये बच्चों को ये अलग अलग उनका जो पर्सनली डेवलपमेंट है या बाकी चीजें हैं ये करने का उनको मौका देना चाहते हैं, लेकिन उनके सामने ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है. तो ये प्रोग्राम आप उनके सामने लेके जा सकते हैं. तो एज अ एफिलिएट पार्टनर, आपका एज अ यूनिट एफिलिएट ओनर, आपका रोल क्या होगा? तो आपका रोल जो है वो एक है कि आपको स्कूल ट्रेनिंग आप कर सकते हैं, सेंटर बेस्ड ट्रेनिंग आप कर सकते हैं, और ऑनलाइन ट्रेनिंग आप कर सकते हैं. करंट सिचुएशन ये है कि स्कूल ट्रेनिंग नहीं हो सकता है, सेंटर बेस्ड ट्रेनिंग नहीं हो सकता है, बट ऑनलाइन ट्रेनिंग जरूर हो सकता है इसमें. तो ऑनलाइन ट्रेनिंग के लिए काफी सारे मौके अवेलेबल है. इसमें आज स्टूडेंट सारे घर में है, घर में माँ बाप भी है. एंड एज आई अर्लियर सेड दैट दिस प्रोग्राम इज मोर ऑफ अ कम्युनिटी एंड पेरेंट इन्वॉल्व प्रोग्राम. सो माँ बाप भी घर पे है, बच्चे भी घर पे है. तो ये ट्रेनिंग करने के बाद इमिडिएटली ये प्रोसेस शुरू हो सकता है जहाँ पे माँ बाप बच्चों को हेल्प करके प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग में हेल्प हो सकती है आगे. तो दिस इज द ओनली प्रोग्राम विच कैन बी स्टार्टेड इमिडिएटली बाई यू इन योर विसिनिटी ऑनलाइन. जब स्कूल शुरू होंगे तो हम स्कूल ट्रेनिंग और सेंटर बेस्ड ट्रेनिंग कर लेंगे, उसके लिए मे भी 6 महीने लग जाएंगे अभी, बट अभी हम ये ऑनलाइन ट्रेनिंग इमिडिएटली शुरू कर सकते हैं. हमारे अभी ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू हो गए हैं एंड वी ऑलरेडी हैव स्टार्टेड गेटिंग गुड रिस्पॉन्स आउट ऑफ इट. सो वॉट यू विल डू इज यू विल एनरोल स्टूडेंट्स एंड कंडक्ट स्कूल वाइज इन्वेंशन कॉन्वेंशन. तो अभी ऑनलाइन ट्रेनिंग आप करोगे तो आप ऑनलाइन ट्रेनिंग करके फिर बाद में उसका एक अलग अलग इन्वेंशन कॉन्वेंशन ऑनलाइन ही कर सकते हैं. इसमें से टॉप 5 टीम्स जो है ये नेशनल ICW में जाएंगे, सिटी ICW में जाएंगे, टॉप 20 स्टूडेंट्स. सो दे विल जो आपके जो व्हाट वी आर लुकिंग एट इज यू कैन ट्रेन एटलीस्ट 500 to 600 स्टूडेंट्स इन अ ईयर ऑन दिस प्रोग्राम. एंड आउट ऑफ दैट टॉप 20 स्टूडेंट्स will graduate or will go to the city ICWA, ICW program. City ICW में से the next path is regional ICW, और regional से they will go to the nationals. And national के जो बच्चे हैं वो पूरे इंडिया से आएंगे वहाँ पे, जो जो पूना में होगा या तो फिर वो ऑनलाइन होगा. और इसमें से टॉप 5 टीम्स will get a chance to go to US for participating in the international invention convention. So ये रोल आपको क्लियर है? इसमें ऑनलाइन ट्रेनिंग, एनरोल स्टूडेंट्स, ट्रेन देम, कंडक्ट यू नो सिटी वाइज ICW इन्वेंशन कॉन्वेंशन, देन 20% स्टूडेंट्स गो टू रीजनल, अनदर 20% स्टूडेंट्स गो टू नेशनल, एंड नेशनल में से अबाउट 5 टीम्स विल गो टू इंटरनेशनल. Now, how the process will happen is you sign up as a unit affiliate. Your training and onboarding is conducted by our team. Once your training and onboarding is done, then you will start enrolling students, train the students. Once the students are trained, you train the enrolled, you train the students. Online training honga isme. Announce invention convention in your local city. Once the local invention convention is done, then they will graduate to the regional, regional से they will graduate to the national and international, so on and so forth. अभी ये सारा जब हम कर रहे हैं तो इसमें what we are going to do is, what we are going to require is, one is volunteers and two is sponsors. Okay, when we conduct invention convention, अगर हम school में कर रहे हैं, physically कर रहे हैं, तो हमको इसमें जो खर्चा है वो खर्चा करने के लिए, one is रजिस्ट्रेशन फी हम स्टूडेंट से लेंगे फॉर पार्टिसिपेटिंग इन दैट, उसमें से होगा, प्लस वी विल ऑल्सो टेक स्पॉन्सर्स जो लोकल स्पॉन्सर्स होते हैं. तो कई सारे लोकल स्पॉन्सर्स होते हैं जो मतलब जो फाउंडेशन होते हैं या कंपनीज होती है CSR में से करती है, या तो फिर कोई इंडिविजुअल स्पॉन्सर्स होते हैं जो जिनको जो अपने सिटी के लिए या वो कोई एक पर्टिकुलर स्कूल के लिए, जो स्कूल के एलुमनाई होते हैं उसके लिए वो करना चाहते हैं. तो ये स्पॉन्सर्स आप उनको उनको टारगेट कर सकते हैं. स्पॉन्सर्स को कैसे टारगेट करना है, स्पॉन्सर से क्या बात करनी है, स्पॉन्सर से कैसे हमको इसमें पार्टिसिपेशन चाहिए, इसका सारा ट्रेनिंग हम आपको देंगे. इसमें जो वॉलंटियर्स लगते हैं वो वॉलंटियर्स भी हमको कैसे चाहिए,
वॉलंटियर्स को कैसे आप अप्रोच करेंगे, वॉलंटियर्स को कैसे रिक्रूट करेंगे, और ये साथ मिलके हम ये प्रोग्राम कैसे करेंगे, इसका सारा ट्रेनिंग हम आपको देंगे। साथ ही में इसमें जो जजेस आते हैं, मतलब जो आप इन्वेंशन कॉन्वेंशन कंडक्ट करोगे, तो जो जब हम कहते हैं कि टॉप 20% विल कम टू द रीजनल वंस, तो इसका मतलब है उनका जजिंग करना होगा। तो जो जजेस है वो जजेस भी हमको इंडस्ट्री से चाहिए। तो जजेस भी एक वॉलंटियरी होते हैं, ये प्रो बोनो होते हैं, दे डोंट चार्ज एंड वी डोंट पे, बिकॉज दिस इज द कम्युनिटी प्रोग्राम एंड दिस इज द प्रोग्राम वेयर वी आर लुकिंग एट कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट। सो डोंट लुक एट दिस एज अ बिजनेस, लुक एट इट एज अ अपॉर्चुनिटी ऑफ डेवलपमेंट ऑफ योर सिटी, लुक एट और योर एरिया वेयर यू आर यू नो यू आर टीचिंग स्टूडेंट्स ऑन इन्वेंशन प्रोग्राम, यू आर इन्वाइटिंग फॉर वॉलंटियर्स एज वेल एज फॉर sponsors, and you are taking their help to further reach out to more students. और ये जो volunteers और sponsors है, ये आपके साथ साल दर साल आपके साथ जुड़े रहेंगे। ये हमने experience किया है, आपने यहाँ पे काफी सारे लोग हैं जो ये काम करना चाहते हैं, जो society को कुछ देना चाहते हैं, तो ये सारे लोगों का हमको एक साथ लेके हमको इनको बढ़ना है। एंड ये प्रोसेस में से आपको definitely पैसा जरूर मिलेगा, बिकॉज दैट इज द बॉटम लाइन। Okay, anything that you do has to be sustainable and has to be viable. So sustainability and viability is the basic bottom line in this. But iske saath hi, this is the only business which will give you volunteers and sponsors, and without you having to shell out money from your pocket. Because ye program ko aise design kiya hai ki isme community involvement hai, इसमें कॉर्पोरेट इन्वॉल्वमेंट है, इसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्वमेंट भी पॉसिबल है, एंड इसमें स्पॉन्सर्स इन्वॉल्वमेंट भी पॉसिबल है। तो ये सब करके ही आपको आगे बढ़ना है, ताकि आपका जो काम है वो काम करने के लिए आपको एक्स्ट्रा हैंड्स मिलेंगे, वो काम करने के लिए आपको एक्स्ट्रा वॉलंटियर्स मिलेंगे, एंड प्लस आपका जो पैसा आपको लेना है ट्रेनिंग का वो भी आपको मिलेगा। सो आप कोई भी बिजनेस कीजिए, कोई भी मतलब यानी यू डू एनी बिजनेस, योर फूड बिजनेस, रेस्टोरेंट बिजनेस, चॉकलेट बिजनेस, आइसक्रीम बिजनेस, उसमें कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट कभी नहीं होगा। तो यही एक बिजनेस है, एजुकेशन, एंड दैट टू एम्पावरमेंट एजुकेशन, बिकॉज हियर यू आर एम्पावरिंग द चाइल्ड टू बिकम अ इन्वेंटर, हियर यू आर एम्पावरिंग अ चाइल्ड टू स्टार्ट हिज ओन कंपनी और बिकम अ एंटरप्रेन्योर। सो दिस इज द ओनली आई वोंट से बिजनेस, बट दिस इज द ओनली program, where you will be getting external help without they charging you anything, whereas you will be getting money. So think about this program and let me know your queries and your questions also. So what is the role of the affiliate? So yeah, these are the different roles of the affiliate that we have mentioned. I will be sending you this email on your this file on your email. So at leisure you can go through it. बेसिकली यही है जो हमने आपसे अभी बात की थी, उसका डिटेलिंग आपको पॉइंट बाय पॉइंट दिया है इसमें। नाउ कमिंग टू द क्रक्स ऑफ द मैटर, ओके, सो दिस इज द टिपिकल ICW यूनिट बिजनेस मॉडल। नाउ ऑन द टॉप यू विल सी रेवेन्यू, इन द मिडिल यू विल सी एक्सपेंसेस। द रेवेन्यू में हमने लिखा है इन्वेंशन कॉन्वेंशन स्पॉन्सरशिप टोटल वैल्यू, सो टोटल आई रिटर्न हियर जीरो, बिकॉज टूडे we are considering it that there is no sponsorship, because you have to work for the sponsorship, you have to go there, you have to give them presentations, you have to build relationship with them, you have to show them the history, you have to show them the outcome, this is what will come as a outcome, this is what I will give you if you come in as a sponsor, because koi bhi sponsor aayega to wo usme puchega na bhai, if I am putting say a lakh of rupee or 2 lakh rupee or 5 lakh of rupees, what is it there for me? So all that has to be there. So currently we have shown it zero, जो जैसे बिल्डअप होगा वो आपको तो दिखते रहेगा उसमें जो आपने लाना है वहां पे। देन द सेकंड रो सेज ICW ट्रेनिंग फीस फ्रॉम स्कूल स्टूडेंट्स, मतलब फर्स्ट स्टैंडर्ड टू 12th स्टैंडर्ड। तो हमने यहाँ पे 10 स्कूल पकड़ के, 10 स्कूल में से 60 स्टूडेंट्स पकड़े सिर्फ, ओनली 10 स्कूल्स एंड ओनली 60 स्टूडेंट्स, एंड टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इज 600, ओके, अमाउंट इज 5625, दिस इज द फी। Okay, so the total fee of 600 students at the rate of 5,625 is 33,75,000.
इन्वेंशन कॉन्वेंशन रजिस्ट्रेशन शेयर पर स्टूडेंट, जो इन्वेंशन कॉन्वेंशन के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे बच्चे उसका एक फी है, वो फी का 20% आपको मिलेगा, तो विच इज 338 रुपीज। सो ये 60 के 20% बच्चे आपके ऊपर रीजनल लेवल में जाएंगे, उसका 20%, 600 का 20% इज 120 स्टूडेंट्स, सो 120 इंटू 338 इज 40,000 रुपीज। ओके, एंड स्कूल वाइज इन्वेंशन कॉन्वेंशन फी, तो इन्वेंशन कॉन्वेंशन जो आप करोगे उसके लिए एक फी, रजिस्ट्रेशन फी हम बच्चों से चार्ज करेंगे, विच विल बी वेरी मिनिमल, 500 रुपीज, तो वो होगा 3 लाख रुपया। सो टोटल आपका इनकम हो गया 34 लाख। ठीक है, अभी एक्सपेंस में अगर हम देखेंगे तो एक्सपेंस में वी हैव कंसिडर्ड टू ट्रेनर्स, सो 12 महीने के लिए दो ट्रेनर एट द रेट ऑफ 20,000। 20,000 में बहुत ज्यादा पकड़ा है हमने, बट when we consider expenses, we have to consider it in the higher cost. So 20,000, 4,80,000. Office rental, 20,000 again, 2,40,000. मार्केटिंग कॉस्ट पर मंथ 10,000, तो टोटल साल भर का 1,20,000 हमने कैलकुलेट किया है। ट्रैवल कॉस्ट, इंटरनल ट्रैवल कॉस्ट जो है आपका 5,000, यूटिलिटी 2,000, एफिलिएशन फी दैट यू हैव टू पे टू अस इज 56,000, एंड द रॉयल्टी दैट यू हैव टू पे टू अस अगेन फॉर 600 स्टूडेंट्स एट द रेट ऑफ 844 पर स्टूडेंट, इट इज 5 लाख रुपीज। सो टोटल आपका आउटफ्लो जो है वो 14,86,000 है, आपका इनकम इज 34 लाख, आपका आउटफ्लो इज 14 लाख, एंड योर नेट प्रॉफिट इज 19 लाख। सो हियर योर प्रॉफिट मार्जिन इज अबाउट, नेट प्रॉफिट मार्जिन इज अबाउट 56%। ओके, यहाँ पे हमने सारे कॉस्ट हमने कैलकुलेट किए हैं। नाउ हियर आई वुड लाइक टू शो यू वन मोर पॉसिबिलिटी, बिकॉज देर विल सम पीपल हु विल से कि अरे इतना नहीं होगा, थोड़ा कम होगा, फिर क्या होगा, तो उसके जो कैलकुलेशन है वो भी कैलकुलेशन हम करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे वी हैव कंसिडर, कैन यू सी द स्क्रीन नाउ? यस सर। या तो नाउ आई हैव टेकन एक्सेल शीट एज द स्क्रीन, जो मैंने आपको जो अभी कैलकुलेशन दिखाए थे वो सेम यहाँ पे दिख रहे हैं आपको। तो यहाँ पे अगर हम ये कैलकुलेशन हम चेंज करते हैं कि लेट से 5 स्कूल्स करते हैं, 300 स्टूडेंट्स करते हैं, ये सब करके भी आपका प्रॉफिट जो है, ये सारे आपका खर्चे निकल के आपको नेट 5.5 लाख, 4,74,000 मिल रहा है नेट पूरे खर्चे जाके। ओके, सो जैसे जैसे मैं यहाँ पे नंबर बढ़ाता हूँ ये नंबर सारे चेंज हो जाएंगे, तो आप यहाँ पे ये देखोगे, अगर अगर कोई ज्यादा करता है, इफ समबडी डज मोर, इंस्टेड ऑफ 60 दे आर एबल टू गेट से लेट्स से गेट 80 स्टूडेंट्स या 800 स्टूडेंट्स, तो योर कैलकुलेशंस विल चेंज। ओके, नाउ इफ यू डू दिस कैलकुलेशन से फॉर 5 स्कूल्स एंड 60 स्टूडेंट्स पर स्कूल, सो 300 स्टूडेंट्स टोटल अगर 300 स्टूडेंट्स है, तो आपको यहाँ पे ट्रेनर भी एक ही लगेगा, दो की जरूरत नहीं है आपको, तो एक करेंगे यहाँ पे, ये आपका कॉस्ट जो है वो चेंज हो गया है, कॉस्ट इज 9,93,000। आपका मार्केटिंग कॉस्ट भी चेंज हो जाएगा, वो उसको मैं हाथ में लगा रहा हूँ, बाकी किसी चीज को हाथ में लगा रहा हूँ मैं, सिर्फ ट्रेनर कॉस्ट को मैंने चेंज कर दिया है। यहाँ पे स्कूल मैंने 5 किए हैं, इंस्टेड ऑफ 600 स्टूडेंट्स वी हैव 300 स्टूडेंट्स, सारे खर्चे जाके यू आर स्टिल लेफ्ट विद अ नेट प्रॉफिट ऑफ 7 लाख रुपीज, विच कम्स टू अराउंड 70,000 to 80,000 रुपीज पर मंथ। यही अगर आप 10 स्कूल करते हैं, 600 बच्चे करते हैं, या स्कूल छोड़ दो अभी 600 बच्चे करते हैं, तो योर नेट प्रॉफिट जम्प्स टू 21, यहाँ पे दो ट्रेनर लगेंगे आपको, योर नेट प्रॉफिट जम्प्स टू 19 लाख। सो you know, because your expense remains constant for a particular number of students, the more the number of students increase with you, the more value you will have in terms of net profit. Abhi yahan pe hum kaise, how do we increase number of students, to all that marketing plan we have and all that we can discuss. So this is what I wanted to show you, and I'll start again with the presentation. I hope this is visible, the presentation.
So yes, this is the end of the presentation. Yeah. So if you have any questions, please do ask the questions so that, you know, we will give you the answers on that, and we'll try to help you in terms of understanding this business more. And I hope that most of you guys are able to come into this program, because this is a very revolutionary program introduced in India for the first time. This is poised to become very, very big. You don't require much of expertise in that. The training will be given to you. The curriculum will be given to you. The activities will be given to you. You are backed with India First Robotics and the Henry Ford Museum from USA. And, all support are there. So please do shoot out your questions so that, we'll be able to take this forward. Thank you very much for listening to me patiently. Thank you, sir. Yeah.